My dear friends, Merry Christmas to each and every one of you. I wish everyone, whoever you may be, that let us all celebrate this Christmas season with great joy and mirth. For the Lord indeed has come into our heart. He is born again. And this is the festival we have been waiting for such a long time. Last four Sundays, we have been preparing what we call the Agaman Kakal, the Advent season. And now we are day at the very threshold of Christmas. Christmas has always been like that. People from all ages have been waiting for Christmas, old or young, in their own way. Why? Because Christmas season brings that warmth which we never ever get. What is Christmas? That is a question that we often ask. And go deep down in our heart, we know Christmas is nothing but love of God poured into our heart. God comes and dwells with us and becomes one with us. And what is God? God is love. God is truth. We know that. And He expresses it not from somewhere far away, but by living with us, dwelling with us, and being born as another human being. And you know how Jesus Christ lived. He lived for love. He died for love. He died for truth. And that is exactly we got to explore once again to understand the meaning of Christmas in our own way. Sometimes we feel, what is Christmas? How can we celebrate when we have so many wars? How can we celebrate Christmas when we are hating each other? No, my dear friends, it is not that. People have been celebrating Christmas all through the years, even during the world wars. There are wars even now. Ukraine war is continuing. Israel itself is full of war there, in spite of the fact Jesus was born there. But in spite of all that, the darkness that is around us cannot be conquered by any other way except by the light that comes. And Christ Jesus is the light of the world. He comes to tell us, I love you still. And the love that is poured into your heart, please explore that and start loving one another. My dear friends, if we don't love and if we continue as we are, then we are not celebrating Christmas. We are only celebrating some things which we always do. Eating well, dancing well, drinking well. But that's all. No, we got to go deeper into the cave of our heart. And there we realize what Christmas was so many years ago. It was not in a big palace that He was born. He was born on a crib, in a goshara. He was not born to great parents like the kings or queens. He was born to poor people. And who saw Him? First, it is the poor shepherds. It is that situation with which He was born. But despite of all that darkness, despite of all that difficulties that surrounds Christmas story, there is the great light, the light of lights, Jesus Christ. Mere pyare bhaiyo aur behno, aaj main aap logon ke sammukh ek choti si kahani batana chahta hoon, jo 1972 mein ek Hindi film ke dwara dikhai gayi thi. Aur us film ka naam tha Bawarchi. Yeh ek sanyukt parivar ke बारे में है. एक संयुक्त परिवार, ये जॉइंट फैमिली जो हम कहते हैं, संपन्न परिवार था. और उसमें जो है, एक भाई दूसरे भाई के खिलाफ था, एक बहन दूसरे बहन के खिलाफ, और इस प्रकार उनमें तनाव था. ऐसा तनाव जिससे एक दूसरे के खिलाफ नफरत करते थे. प्यार जरूर था, लेकिन प्यार दिखाई नहीं दिया था. एक भाई दूसरे के खिलाफ, वो इसके खिलाफ. और वहां पर जो भी बावर्ची यानी कुक जो आता था, वह टिकना नहीं था, हमेशा वहां से चला जाता था. और इसके बीच में एक नया व्यक्ति वहां पर आता है जिसका नाम है रघु. वह बावर्ची यानी कुक बनकर आ जाता है और उसके बाद सब कुछ बदल जाता है. वो क्या करता है? बड़े भाई को कहता है कि आपका छोटा भाई जो है ना, आपके बारे में अच्छा बोल रहा है. पहले वो मानता नहीं है, लेकिन धीरे धीरे वो समझता है सच बोल रहा होगा. उसके बाद वो छोटे भाई को जाकर कहता है कि बड़े भाई को आपसे बहुत प्यार है. और जो घर में औरतें हैं उनको भी वो इसी प्रकार बोल देता है. और वे धीरे धीरे एक दूसरे के खिलाफ नहीं बोलते, बल्कि एक दूसरे के पक्ष में बोलते हैं.
और अच्छा बोलते हैं, उनकी तरफदारी करने, उनको मदद करने के लिए आगे बढ़ते हैं, पूरा घर बदल जाता है। इतना बदल जाता है कि वो एक बार डांस करने लगते हैं और उनके मुखमंडल में वो दिव्य ज्योति चमकने लगती है और उनके सबको एहसास होता है कि उनके हृदय में सचमुच वहां पर प्यार था। बस इतनी सी बात थी, जैसे वह जो बावर्ची कहता है धूल ऊपर थी, उसको धूल को हटाना था और फिर वह प्यार दिखाई देगा। मेरे प्यारे भाई और बहनों, हमारी जिंदगी में भी ऐसा ही है। हम सभी प्यार के लिए बने गए हैं और प्यार करने लायक हैं और हम सभी प्यार चाहते हैं। इसी को हम ईश्वर कहते हैं। और जब प्यार का अभाव होता है और जब हम नफरत करने लगते हैं, चाहे किसी भी कारण हो, जाति के कारण हो, मजहब का कारण हो, किसी भी कारण हो, हम में तनाव हो जाता है, हम खुश नहीं हैं। और हम खुशियों के लिए बनाए गए हैं और इसीलिए हम क्रिसमस के समय गाते हैं जॉय टू द वर्ल्ड। इसको हमें खोना नहीं चाहिए। हम कितने भी गरीब क्यों ना हो, हम कितने ही तंगी क्यों ना हो, हमारे मन में, हमारे दिल में जो प्यार है उसको अगर हम निकालेंगे तो हम गरीबी रहेंगे, कैसे हम खुशियों से गरीब रहेंगे, और इस प्रकार हम जीवन को नहीं समझेंगे। इसीलिए प्रभु आया है जीवन देने के लिए, जीवन लेने के लिए नहीं। और इसीलिए कहता है मैं आया हूं, आई हैव कम दैट दे मे हैव लाइफ एंड हैव इट इन ऑल इट्स अबंडेंस। इस बात को, इस तथ्य को हमें समझना होगा और इसके लिए हमें कोशिश करनी होगी, क्योंकि वे विद्वान जो ज्योतिषी आए थे प्रभु को खोज कर आए थे, दूर देश से आए थे। हमें भी उसको खोजना है, वो है हमारे अंदर, हमारे अंदरूनी जीवन में वह है। हम जब खोजते हैं और जब वह मिल जाता है तब हम महसूस करते हैं कि यह त्योहार कितना सुंदर है, कितना आवश्यक है हमारे जिंदगी के लिए, क्योंकि हम बड़ी बड़ी चीजें बहुत करते हैं, छोटी छोटी चीजें नहीं करते हैं, जहां पर नफरत हो जाता है और इसीलिए हमारे बीच में जो रिश्ते हैं टूट जाते हैं। उन रिश्तों को दोबारा हमें जोड़ना है और इस प्रकार हमें एक समग्र देश बनाना है, एक अच्छा देश, एक अच्छा जीवन हमें जीना है। और इस प्रकार अड़ोस पड़ोस में जो भी रहते हैं उनको हम हैप्पी क्रिसमस बोल सकते हैं। तो पुनः एक बार आप सबों को मैं कहता हूं वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। मे गॉड ब्लेस यू ऑल अबंडेंटली एंड लेट अस ऑल एंजॉय दिस फेस्टिवल। गॉड ब्लेस यू ऑल। खिल रहे हैं हर चमन में आज सुमन, यानी हर गार्डन में आज फूल खिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि यह समय ऐसा है, यह प्रभु का जन्म हुआ है और प्रभु हमारे लिए हर्ष और उल्लास लेकर आ रहा है। और दूसरा गीत मैंने लिखा है, वो आ रहा है तो संसार बदल जाएगा और हमारे दिल में उसकी खुशियां लेकर आएगा। आइए ये दोनों गाने सुनने के लिए हम तैयार हो गए और हम भी एक साथ मिलकर खुशियां मनाएं। दिल का राजा प्रभु हमारा सर्वशक्तिमान, वही प्रभु है जग का मुक्तिदाता, उसी का होवे सर्वदा बखान। आया है मसीहा दिल का राजा प्रभु हमारा सर्वशक्तिमान, वही प्रभु है जग का मुक्तिदाता, उसी का होवे सर्वदा बखान।
प्रभु की महिमा में नया गीत गाओ, समस्त पृथ्वी भी भजन सुनाओ, प्रभु की महिमा में नया गीत गाओ, समस्त पृथ्वी भी भजन सुनाओ। भजन गाते हुए हर्ष मन के संग प्रभु को धन्यवाद किया करो। आया है मसीहा दिल का राजा, प्रभु हमारा सर्वशक्तिमान, वही प्रभु है जग का मुक्तिदाता, उसी का होवे सर्वदा बखान। प्रभु की घोषणा करो, सब राष्ट्रों में महिमा का बखान करो। मुक्ति विधान प्रभु की घोषणा करो, सब राष्ट्रों में महिमा का बखान करो। सारे लोगों में अपूर्व कार्यों का प्रभु प्रशंसा गीत तुम सुनाओ। आया है मसीहा दिल का राजा, प्रभु हमारा सर्वशक्तिमान, वही प्रभु है जग का मुक्तिदाता, उसी का होवे सर्वदा बखान। सदा बड़ा आनंद हो, समस्त पृथ्वी भी उल्लास हो, स्वर्ग में सदा बड़ा आनंद हो, समस्त पृथ्वी भी उल्लास हो। सागर की लहरें भी, खेतों के पौधे भी, वन के वृक्ष भी आनंदित हो। आया है मसीहा दिल का राजा, प्रभु हमारा सर्वशक्तिमान, वही प्रभु है जग का मुक्तिदाता, उसी का होवे सर्वदा बखान। प्रभु जो आ रहा है इस धरा पर, करे वो सबका न्याय सर्वदा। प्रभु जो आ रहा है इस धरा पर, करे वो सबका न्याय सर्वदा। समूचे पृथ्वी पर शासन करे अमर, सच्चाई और धर्म की डगर। है मसीहा दिल का राजा, प्रभु हमारा सर्वशक्तिमान, वही प्रभु है जग का मुक्तिदाता, उसी का होवे सर्वदा बखान, उसी का होवे सर्वदा बखान, उसी का होवे सर्वदा बखान।